الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. جابر سے یہ روایت ہے جس کو زہرہ سے نسبت ہے. ایک دن گھر میں آئے نبی بولے کہ ضعف طبیعت ہے. پاس میرے آؤ زہرا, پاس میرے آؤ زہرا, تاکہ ملے کچھ دل کو چین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. بولے نبی میری دختر لے آؤ یمنی چادر, جس کو اوڑ کے لیٹوں میں پائے سکوں قلب مزتر. دیکھ کے والد کی صورت, دیکھ کے والد کی صورت, دکھی ہوئی ام الحسنین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. ردا جو اوڑ کے لیٹے نبی, کچھ ہی دیر نہ گزری تھی, گھر میں آئے مولا حسن بولے یہ ہے خوشبو کیسی. تحت کسا یوں لگتا ہے, تحت کسا یوں لگتا ہے, کرتے ہو جد گویا میرے چین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. پھر یوں کیا مولا نے کلام, نانا آپ پہ میرا سلام. گرچہ اجازت مل جائے تحت کسا آ جائے غلام. بولے نبی آ جاؤ حسن, بولے نبی آ جاؤ حسن, تم میرا عکس ہو نور عین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. ایک لمحہ نہیں گزرا تھا آ پہنچے شہ کرب و بلا. بولے ماں یوں لگتا ہے جیسے نانا ہو تحت کسا. بولی ملکہ روز جزا, بولی ملکہ روز جزا, یہ سچ ہے میرے دل کے چین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. سن کے سخن یہ زہرا کا, بولے نبی سے شہ بتہا. کیا مجھ کو بھی اجازت ہے میں بھی آؤں زیر کسا. بولے نبی تو مجھ سے ہے, بولے نبی تو مجھ سے ہے, میں تجھ سے ہوں میرے حسین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین. پہنچے حسین بے تحت کسا, وقت ابھی کچھ گزرا تھا. فاتح خیبر آ پہنچے بولے مجھے یوں ہے لگتا. چادر کے نیچے وہ ہے, چادر کے نیچے وہ ہے, ڈھونڈتے ہیں جنہیں میرے نین. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین.
सुन के कलाम शेर खुदा फातिमा जहरा ने ये कहा, आपके बच्चे और नबी इस दम सब है तहत किसा। इल्म व अदब व तहारत के, इल्म व अदब व तहारत के गोया है मरजल बहरैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। बोले अली पयंबर से, अब्र करम जो इधर बरसे, मैं भी आपके पास आऊं, शहर को निस्बत हैदर से। फासला थोड़ा सा भी नहीं, फासला थोड़ा सा भी नहीं, आपके और मेरे माँ बहन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। बोला कुरान से यूं कुरान, आओ ए कुल्ले ईमान, एक ही नूर है दोनों का, एक है नबी एक इमाम जमान। तहत किसा तुम भी आओ, तहत किसा तुम भी आओ, फातह खैबर बद्र हुनैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। आ गए तहत के साजो अली, कहने लगी तब बिन्त नबी, बाबा आप पे मेरा सलाम, आऊं क्या अंदर मैं भी। तब ये हबीब खुदा ने कहा, तब ये हबीब खुदा ने कहा, आ जाओ मेरी नूरे ऐन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। जेर किसा जब पांचों तन जमा हुए सब मिसल चमन, बोला फरिश्तों से ये खुदा, तहत किसा है जितने बदन, मैंने बनाई इनके लिए, मैंने बनाई इनके लिए, अर्शो फर्श की जेबो जैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। बोले खुदा से जिब्राइल, ए आलम के कफील वकील, इन में छटा मैं बल जाऊं, गर हो इजाजत रब जलील, फर्श जमी पे जाऊं मैं, फर्श जमी पे जाऊं मैं, पा जाऊं कुर्बे सिबतैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। आए जमी पे जिब्राइल, बोले नबी से ये फख्र खलील, आप पे बाद दुरूद सलाम, फरमाता है ये रब जलील। अहल किसा की मोहब्बत में, अहल किसा की मोहब्बत में खल्क किए उसने कौनैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। इसके बाद है फरमाता, रिज को आपस दूर रखा, इतना पाक रखा सबको जितना तहारत का हक था। अहले बैत की खिलकत पर, अहले बैत की खिलकत पर नाजा है रब्बे हरमैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। तब ये हबीब खुदा ने कहा, पढ़े जो कोई हदीस किसा, जितने वहाँ होंगे मोमिन सबकी होगी कबूल दुआ।
कसम है मुझको रिसालत की, कसम है मुझको रिसालत की, पाएंगे शिया सुख और चैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन, अल्लाह मोहम्मद अली फातिमा हसन हुसैन। اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله، يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن ابن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله،
يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن الحسين، يا زين العابدين يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي، أيها الباقر يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا جعفر ابن محمد، أيها الصادق يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر، أيها الكاظم يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن موسى، أيها الرضا يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد ابن علي، أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله،
اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن ابن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا سادتي ومواليا إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. عليه وسلم وتسليما. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون الحمد لله الذي جعلني من أمة السيد المرسلين ومن المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة والصلاة والسلام والتحية والإكرام
على الرسول المصدق والمحمود الأحمد والمصطفى الأمجد أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرخانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. سورہ مبارکہ لیل ترتیب کے اعتبار سے 92nd سورہ قرآن مجید کا, جس کا زندگیوں پہ انسان کی اتنا گہرا اثر پڑ سکتا ہے اگر وہ ایک ایک معنی, ایک ایک لفظ کے ڈیپ روٹڈ میننگ کو سمجھ لے. اللہ اکبر, یہ پورا سورہ اگر دیکھا جائے تو ایک ٹرانزیشن پیریڈ ہے اس دنیا سے اس دنیا میں جانے کا ایک انداز. اور جیسے کہ اللہ ہی کے فضل و کرم سے ہم صبح کی فجر سے لے کر فجر کا سورہ پڑھا ہم نے, پھر وہ زہا کیا, پھر وہ العصر کیا, پھر وہ لیل تک آئے. جس طرح بإذن اللہ ہم یہاں تک پہنچے ہیں, رات بھی یوں ہی زندگی کا ایک دن خاتمہ ہو جائے گا. سفر زندگی کا اسی رات کی طرح, جیسے ہر رات آتی ہے تو ایک دن 24 گھنٹے اپنے مکمل کر لیتا ہے, پھر اگلا دن شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بات جب حقیقت ہے اس کو کوئی نہیں جھٹلا سکتا. ایک بگ کرنچ ہوگا, جو ہم والعصر کے وقت جب ہم نے گفتگو کی تھی تو ہم نے یہ لفظ استعمال کیا تھا کہ جس طرح سے ایک بگ کرنچ ہوگا, ایک روز ایسا آئے گا صحت واحدہ ہوگی اور اس دن سب کچھ ختم ہو جائے گا. رب ہمیں قسمیں کھا کر بیدار کر رہا ہے کہ دیکھو رات کی قسم جب وہ چھا جائے. اینڈ ایز پر ریکیپ, بس آپ کے ایک یا دو منٹ لوں گی کہ رات جب چھا جائے, ظلمت بھرا نفس جب حاوی ہو جائے ایک روحانی اور نورانی روح پر, رب کی روح پر, تو اس دن بس ڈر جاؤ, وہ وقت نہ آنے دو. اور دیکھو فطرت میں کشش ثقل ہے, ہر اعلیٰ چیز ہر ادنا کو کھینچتی ہے, تم بھی اس اعلیٰ اور ارفع و بلند و معروف کی طرف کھینچتے چلے جاؤ, وہ تمہیں بلند کرے گا, وہ تمہیں بلند کرے گا. کیونکہ وہ ہستیاں بلند ہیں اس لیے ان کا ذکر کرنا بھی بلندی کی نشانی ہے. جب ہم جیسے ادنا, ہم جیسے قاصر, ہم جیسے کمزور, کم علم, نحیف, کمزور ایمان اور عقیدے کے گنہگار بندے جب اپنے آپ کو ان سے ایسوسیٹ کرتے ہیں تو چونکہ وہ اعلیٰ ہیں, ان کا ذکر ہمیں بھی قابل گفتگو بنا دیتا ہے کہ وجود ہمارے نفوس کو بھی اعلیٰ کرنے کی ایک امید جگا دیتا ہے. بس لہذا اب یہ بات آ ہی گئی ہے تو ایک تبرک آج آپ کے لیے پیش کرتی چلوں. اصول کافی کی چوتھی نمبر جلد میں حدیث نمبر 250, جہاں امام معصوم سے ایک روایت ہے, اللہ اکبر, کہا اس پراشوب دور میں, ہر زمانے کو ہم کہتے ہیں اس سے بڑا زمانہ آ نہیں سکتا. دیکھیے آج سے 100 پہلے بھی لوگ یہی کہتے تھے کہ یہ وقت پراشوب ہے, اس سے بڑا زمانہ آ نہیں سکتا. تو وہ اگر آج ہوتے اللہ اکبر تاب ہی نہیں لا سکتے تھے. جیسے کہ میں نے آپ کے آگے ایک بار عرض کیا تھا, لوگ ڈیسینسٹائز ہو جاتے ہیں جب گناہ اتنا دیکھ لیتے ہیں, اور جب گناہ کو گناہ نہیں سمجھ کے کرتے, اس کا وزن گرا دیتے ہیں گناہ کا. جو مولا نے فرمایا تھا, جس کا آپ وزن نہ دے اس کے وزن ہی کوئی گناہ نہیں. کیونکہ جب ایکنالج ہی نہیں کر رہے ہیں انسان اپنی غلطی اور اپنے گناہ کو, تو پھر اس کی تنبیہ کیسے ہو, اس کی تربیت کیسے ہو, اس کی توبہ کیسے ہو, اس کی اصلاح کیسے, اس کا کریکشن کیسے, اس کا کمپنسیشن کیسے ہو. لہٰذا ہر دور کو انسان یہ کہتا ہے اس سے برا شبھ دور نہیں آ سکتا. لیکن جینوئنلی اب جو دور آ رہا ہے یہ واقعاً مورل لیول پر اتنا گر رہا ہے
स्पिरिचुअल लेवल पर गिर रहा है, सोशल लेवल पर गिर रहा है, इकोनॉमिक लेवल पर गिर रहा है, दुनिया हर लिहाज से ठीक है, तरक्की बहुत करी, टेक्नोलॉजी में बहुत तरक्की, मगर प्रोज एंड कॉन्स हर जगह है। आइए उस तबर्रुक की तरफ गौर करते हैं जो इमाम मासूम ने अपने नाना की उम्मत को तोहफतन ये है। और इमाम ये फरमाते हैं कि ये जुमला अगर कोई 100 मरतबा अपनी जुबान से जारी करे तो 100 से ज्यादा उसकी हाजात फौरन पूरी होती हैं, जिसमें इमाम मासूम कहते हैं 30 हाजतें दुनिया की और 70 हाजतें आखिरत की, क्योंकि आखिरत हमेशा दुनिया से उला है ना। इमाम ही ने हमें कुरान में पढ़ पढ़ कर सुनाया है, कुरान से साबित किया अपने किरदार में, अपनी जिंदगी में, अपनी शख्सियत में, अपने लाइफस्टाइल से साबित किया कि दुनिया बहुत अदना है, आखिरत बहुत ऊला है, और टेम्प्ररी नहीं है, आखिरत इटर्नल है, कभी नहीं खत्म होने वाली नेमतें हैं। तो लिहाजा वो जुमला क्या है, बस आपके आगे तबर्रुक का नजर करूंगी, या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस एक लम्हा सिरे पे हाथ रख के कहिए, अगर आप समझ रहे थे कि कोई बहुत बड़ा वजीफा होगा, कोई बहुत बड़ी आयत होगी, कोई बहुत मुश्किल होगा, तो देखिए भारी भारी वेट में, तासीर में, मुजर्रब कबूलियत में दुरूद से बढ़कर और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है। अब मैं उसकी एक मामूली सी मिसाल दूं आपको, जितना कीमती सोना तोले ना तोले, 1000 तोला सोना एक तरफ रख लीजिए और कोहेनूर एक तरफ रख लीजिए, साइज में तो फिर भी छोटा ही रहेगा ना, लेकिन वर्थ में, वैल्यू में, मुझे ऐसी दुनियावी मिसालें देनी भी नहीं चाहिए, मुझे नहीं देनी चाहिए, क्योंकि कोई मुकाबला नहीं है, कोई मुकाबला नहीं है ऐसी मिसालों का इस दुरूद के वजन से और कुरान के कलाम से और अल्लाह के जिक्र से। या रब्बी सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद कहकर जब कोई अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाता है, अर्श मौला को हिला देती है ये दुरूद की ताकत। और यहाँ रब कहता है कि तुम्हें आला की तरह ये हस्तियां हैं जिनके नाम के साथ मंसूब होकर तुम काबिले जिक्र हो जाते हो। बस रिकैप यही था आपकी नजर करना कि हमने सोर्स और सिंक पर गुफ्तगू की थी थोड़ी सी, क्योंकि कुरान सूरह वल्लैल में फरमाता है कि मैंने हर चीज को जौज में पैदा किया, हर चीज का पैर है, तो एक चीज सोर्स है जहां से वो चली है और एक चीज सिंक है जहां जो उसका महासिल है, जो उसका कंक्लूजन है। तो लिहाजा रब ने हर चीज के जोड़े बनाए इल्ला मा सिवा अपनी जात के, वो वाहिद यकता मुनफरिद ला शरीक है, ना उसका कोई बेटा है, ना उसकी कोई जौज है, ना उसका कोई पैदा करने, वो अजल से है अबद तक रहेगा। बस उसकी शान ये है, उसकी शान ये है कि वो इतना मुनज़्ज़ा और बुलंद होने के बावजूद ये चाहता है कि तुम उसे समझो, वो ये चाहता है, उसे जरूरत नहीं है। देखिए जब आपने एक मरतबा समझ कह दिया तो इसका मतलब है उसे जरूरत ना हमारे सजदों की है, ना हमारी इबादत की है, ना हमारी ये कॉन्टेम्पलेशन की जरूरत है जो इस वक्त आप और मैं बैठ के कर रहे हैं, उसे किसी चीज की जरूरत नहीं, मगर वो क्या है, वो पसंद करता है। क्यों पसंद करता है? कि हम बुलंद होते हैं, हम बुलंद होते हैं, वो हमें बुलंद देखना चाहता है। क्यों देखना चाहता है? क्योंकि कुछ मकामात उसने हमारे लिए मुय्यन कर रखे हैं जन्नतुल फिरदौस में, और चूंकि वो रब आदिल है, वो चाहता है कि तुम अपनी कोशिशों का समर पाओ इन मकामात पे पहुंचकर।
वो रब्बे आदिल है, वो इंसान की कोशिश को देख रहा है, एक्नॉलेज करता है, रजिस्टर करता है, अप्रिशिएट करता है और उसके बाद रिवॉर्ड भी करता है। और वो चाहता है तुम अपनी कोशिश पर आओ, अपने बल पर आओ, मैंने तुम्हें हिदायत दी। ये भी गुफ्तगू हम पिछली बार थोड़ी सी कर चुके थे कि कुछ इनेट हिदायतें हैं, कुछ अडेप्टिव हिदायतें हैं। इनेट हिदायत था मेरा मेरा अपना नफ्स, क्या मेरा अपना नफ्स हादी नहीं है? वह नफ्स वमा सवा, अच्छा, और क्या मेरी अकल हादी नहीं है? अच्छा, और क्या मेरे इंट्यूशंस, अरे जो शहद की मक्खी को वही कर सकता है, आपको लगता है वो आपको और मुझे गाइड नहीं करता? अल्लाह अकबर, ये उसका एजाज है, ये उसका करम है, ये उसका इंसाफ है कि वो कभी भी इंसान को कोई ऐसा हुक्म दे नहीं सकता जिसकी वो पहले से उसे तरबियत न दे। और जिस पर भी हमने एक गुफ्तगु की थी कि 9 बरस और 14 बरस लड़के के लिए, 9 बरस लड़की के लिए, ये अय्याम थे सिखाने के। तभी को पैदा होते ही एक नासमझ, एक मासूम से भोले भाले बच्चे को फतवे दिए गए इसके लिए, अभी इसे करो, अभी इसे सींचो, अभी नर्चरिंग करो, इसके नेचर में जो है उसे नर्चर करो। दोनों चीजें अल्लाह की तरफ से होती हैं, वालिदैन हैं जो इंस्ट्रूमेंटल हैं, उस्ताद हैं जो इंस्ट्रूमेंटल हैं, एनवायरनमेंट भी आपकी बहुत बड़ी हादी है। सेल्फ लर्नर्स बहुत होते हैं दुनिया में, और बहुत अच्छे वो लोग होते हैं जो कुछ चीजें अपने एक्सपीरियंसेस से और पास्ट एक्सपीरियंसेस से, जैसे हमने एक और बात भी कही थी कि समझदारी ये है कि पास्ट के एक्सपीरियंस, जो लोग देखा भाला रास्ता है, वो रास्ते पे इंसान तेजी से चलता है ना, क्योंकि वहां पे प्रूव्ड है वो रास्ता, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। और क्या है प्रूव्ड? बुराई करोगे तो बहुत बुरा अंजाम पाओगे, नेकी करोगे तो उसका सिला तुम्हें मिलेगा। आज नजर नहीं आ रहा है, कल नजर आएगा, कल भी नजर नहीं आया अगर पूरे, क्या है दुनिया में ऐसे लोग हैं जो नेकी नेक रहे मगर उन्हें कोई सुख नहीं मिला दुनिया में, तो आखिरत ऊला है। आपको नहीं पता, रब उन्हें अगर दुनिया में कुछ आजमाइश से गुजार रहा है तो आखिरत में उसने क्या रखा है आप नहीं जानते। लिहाजा नेकी को अपनी महफूज रख, बल्कि मैं तो यूं कहती हूं, दुनिया में कितनी भी कलेमिटीज आ जाए, इंसान के जब तक हाथ पैर सलामत है वो कुछ ना कुछ स्ट्रगल कर ही लेता है, वो रब ही की दी हुई से, रब ही हुई तौफीक। कुरान ने एक जुमला अर्ज किया था कि जो अल्लाह की राह में देता है, जैसे हमने वो अबू दहदा का किस्सा आपके आगे पेश किया, किस तरह उसने अल्लाह की रजा की खातिर बगैर किसी गरज के रसूल की खिदमत में पेश किया, और वो कोई जकात नहीं थी, वो कोई खुम्स नहीं था, वो कोई सदका नहीं था, वो तोहफा था, वो तोहफा था, वो हदिया था, वो रसूल की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, किसी गरीब और बेकस की मदद के लिए, ताकि अल्लाह राजी हो जाए, मेरे जीने का मकसद कुछ तो अदा हो। जब हम दुनिया से जाएं तो कोई चार लोग तो हो जो हमारे बारे में गुफ्तगू करके ये कहें कि इसका जीना हमारे लिए कितना बासादत था, इसका रहना हमारे लिए कितना अच्छा था, वो हमारे लिए कितना नेक और हमदर्द था, उसकी प्रेजेंस हमारी खुश नसीबी का बायस थी। ये सब कैसे मुमकिन है मोमिनीन, ये कैसे मुमकिन है? इंसान सिर्फ अपनी इबादत से ही ये दर्जा पा सकता। इबादत क्या है? एक तरफ अगर अल्लाह के बंदगी और दूसरी तरफ बंदों से हुस्ने सुलूक। इबादत के जब हम मफहूम को बयान करने जाते हैं तो बड़ी बड़ी आयतें पेश की जा सकती हैं, बड़े बड़े खुतबे नहजुल बलागा से पेश किए जा सकते हैं, और एट द सेम टाइम मौला का वो वन लाइनर, मौलाए कायनात जनाब अमीर का वन लाइनर, जिसमें दरिया को, जिसे मिसाल है ना, दरिया को कूजे में समाना है ना,
मिसाल है ना, मौला ने वो वन लाइनर दिया था, अल्लाह की इबादत और बंदों पर शफकत, ये इस्लाम है, ये इस्लाम है कि अल्लाह की इबादत कर और बंदों पर शफकत कर, बंदों के साथ हुस्ने सुलूक कर, ये है इस्लाम। दोनों चीजों को साथ लेकर चलना, ईमान और अमल साले, ये एक पैर है, ये एक जौज है, एक सोर्स है जो ईमान है, एक सिंक है जो अमल साले है, एक सोर्स है अल्लाह की इबादत और एक सिंक है बंदों पर शफकत। इन दोनों को साथ लिए लिए जो चलता है उसकी कोशिश तरह तरह की है। यहां तक हमने गुफ्तगू की थी, तरह तरह की कोशिश, और ये स्पिरिचुअलिटी की बात हो रही है। वाजिबात मैं फिर दोहरा दूं और हर बार दोहराऊंगी कि जब कभी भी वाजिबात की बात आए तो वहां पर किसी किस्म के भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होते हैं, ग्रे पार्ट वाजिबात में नहीं होता है। हाँ, ला बीमारी और वो कोई जेन्युइन उज़्र है, जहां पर भी आपको अपनी फिकही किताब, अपनी तौज़ीउल मसाइल, अपने मरजे तखलीद और शरीयत का सहारा लेना पड़ता है। शरीयत सोर्स है और तरीकत सिंक है। बहुत ही ज्यादा इख्तिसार के साथ मैं ये जुमले अर्ज करूंगी क्योंकि ये बुजुर्गों की बातें। शरीयत तो आपको मुझको भी समझ में आती है, फॉलो नहीं करते वो अलग बात है, लेकिन समझ तो आती है ना। बाशऊर हर बालिग को शरीयत तो फॉलो करना है, और इतनी डूएबल और इतनी आसान है शरीयत, वुजू का तरीका, नमाज का तरीका, रोजा खोलने के अहकाम, और क्या चीज हलाल है, क्या चीज हराम है, कौन सा गोश्त, कौन सा जान, ये सब बातें ये शरीयत के हिस्से हैं ना। मीरास में किसका कितना शेयर है, ये तो सब किताबों में ब्लेटेंट बातें हैं, ये तो उसूल है, लॉज है, कॉन्स्टिट्यूशन है। ये शरीयत समझ में आती, खत आती समझ, उसके लिए उसके एक अलग तरह का कल्ब, एक अलग तरह की पाकीज़गी और एक अलग तरह की नियत दरकार है। वो मारिफत का इर्तिका है, यानी एलिवेशन है, अपने आप को इनहेंस करना है, ब्यूटिफाई करना है, इतना लज्जत लेना। एक तो है नमाज आपने पढ़ी, अरकान परफेक्ट, लेकिन उस नमाज में जो खुशू और खुजू और लज्जत और कैफ और सुरूर है, ये है वो तरीका जो अल्लाह की तरफ ले जाता है, जो इंसान को बुलंद करता है, जो एलिवेट करता है, मेराज दिलाता है। ठीक, तो ये हर इंसान के बस की बात नहीं, लेकिन हाँ कोशिशें तरह तरह की है। जिस तरह हर चीज के लेवल्स होते हैं ना, तख्वा के भी लेवल्स होते हैं, बुराई के भी लेवल्स होते हैं, है ना, बुराई के भी लेवल्स होते हैं। अब मैं मिसाल देकर उस बात को थोड़ा वाजे ही कर दूं कि देखिए, चोरी तो चोरी है, गुनाह है, लेकिन कत्ल एक बहुत बड़ा गुनाह है। पिछली बार मैंने आपके आगे एक चीज अर्ज की थी, लोग गुनाहाने सगीरा बहुत दीदा दिलेरी से कर बैठते हैं, नाउज़ुबिल्ला, कुछ लोग, मैं जनरलाइज नहीं कर रही हूँ बात, मैं कॉमन बातें कर रही हूँ, कुछ लोग हैं जो गुनाहाने सगीरा को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते। गुनाहाने कबीरा अव्वल तो होना नहीं चाहिए, लेकिन गुनाहाने कबीरा ही अगर हो तो फिर वो कहते हैं अच्छा चाहिए गुनाह। जी नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुनाहाने सगीरा और कुछ नहीं बल्कि कबीरा का दरवाजा है। सगीरा ही पाइल अप होके एक रोज खुदा ना करे कबीरा बनता है। तो अब यहां मैं वही मिसाल दे रही हूं कि जैसे गुनाह के भी ईवल के भी लेवल्स अलग अलग हैं, चोरी और कत्ल दोनों बराबर के गुनाह नहीं है, उसी तरह तखवा के भी मुख्तलिफ दराजात हैं। एक इंसान जो गुनाह से बचता है वो नेक है, मुत्तकी है, बिल्कुल सही है, लेकिन जो आरिफों का दर्जा है, जो बुलंद हस्तियों का दर्जा है, अतकिया का दर्जा है,
फिर यहाँ मासूमीन का दर्जा, मासूमीन तक तो मैं बात बिल्कुल भी नहीं कर सकती क्योंकि वो एक एक शान ही कुछ और है, शान ही कुछ और है। कोशिशें तरह तरह की हैं, पर फिर से बस वही जुमले थे मेरे कि हर इंसान अपनी स्पिरिचुअलिटी को एनहेंस करने के लिए हर वही रास्ता इख्तियार करता है जो हमारे आइम्मा मासूमीन ने बताया है। हाँ, वो किस लेवल तक उनके करीब हैं, वो ग्रेडेशंस हर एक के मुख्तलिफ मुख्तलिफ हैं। अब यहाँ आकर हम कुरान मजीद की 11वीं आयत तक पहुंच गए, नहीं 10वीं आयत, जो ये कहती है कि उसने अपना माल दिया, और झूठ जिसने बुखल किया और बेपरवाह हो गया, ये 8वीं आयत थी। ये हम अबू दहदा के वाकये में हम बयान कर चुके हैं, ये किन लोगों की बात है जो बेपरवाह हो गया और झूठ समझा बेहतरीन बात, यानी अल्लाह के रसूल उसे वादा दे रहे हैं लेकिन उसने इकरार नहीं किया। ये एक जाहिरी मायना है, तो हमने पहुंचा दिया उसको सख्तियों में, यानी वो खुद अपनी मुश्किल में फंसा है। जब हम सूरह फजर कर रहे थे तो आपको याद होगा कि हमने ये कहा था कि जब अल्लाह उसके रिस्क को तंग करता है तो वो कहता है कि अल्लाह ने मुझे जलील किया, जहां हमने एक बात बहुत वजाहत के साथ कही थी, मालिक किसी को जलील नहीं करता, वो रब्बुल इज्जत है जिसने अपने बंदे को अशरफ बनाकर भेजा, साहिब इज्जत और वखार बनाकर भेजा। मालिक कभी किसी को जलील नहीं करता, इंसान के अपने करतूत हैं जो उसे इतना बेइज्जत कर देते हैं, इतना जलील कर देते हैं कि वो अपनी ही निगाहों में तो क्या दूसरे की भी निगाहों में गिरता है। ठीक, यहां भी कुछ इसी तरह की बात हमें नजर आती है, बुखल किया और बेपरवाह हुआ। अब आप खुद बताइए, बुखल, स्टिंजीनेस, टाइट फिस्टेडनेस, एक तो समझदारी से खर्च करना वो एक अलग कैफियत है, मगर बखील इंसान वो है जो ना खुद पर खर्चता है ना दूसरे पर खर्चता है ना जो जिस जगह पर जरूरतन वाजिबन खर्चता है, यानी कि होम्स, ज़कात, फितरा, सदखात, रद्दे मजालिम, ये तो उस पर वाजिब है। बासी ने सदखा भी कुछ कैफियत में, जो फिका इस्तेलाहे हैं हमारी, जो फिका की हमारी तर्ज है, प्रोपोर्शन है, 20% कहीं देना, 40% कहीं देना, रद्दे मजालिम कितना हो, तो ये सब जो चीजें हैं वो भी नहीं करता। वाजिब नहीं करने वाला फिर सुन्नत क्या करेगा? अल्लाह की खुशनुदी के लिए सिर्फ रजाकाराना तौर पे, वॉलंटरली, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए, उसको खुश करने के लिए क्या देगा जो वाजिब नहीं दे रहा है? ठीक है। अच्छा, एक इमाम की रिवायत में भी यूं पाया जाता है कि बुखल और हसद नेकियों को खा जाती है। हसद तो ईमान को खाता है जिस तरह दीमक खाती है, ये तो बहुत मशहूर हदीस है, लेकिन ये भी रिवायतों में लिखा है कि बुखल और हसद भी नेकियों को खा लेता है, खत्म कर देता है, उन्हें तबाह कर देता है। अच्छा, और झूठ समझा बेहतरीन बात, इस पर कॉमेंटेटर्स का एक बातिनी मायना है। सच बात क्या थी? सच बात क्या है? विलायत है। ये हम पिछली बार हमने अर्ज किया था कि जो सच बात है वो विलायत है। विलायत को छुपा लिया, और जब हमने वन्नहारे जाता जल्ला की तफसील बयान की थी तो उसमें हमने कहा था कि ये एक आइमा मासूमीन की रिवायत में पाया जाता है, एक रिवायत में यूं भी पाया जाता है कि विलाय अली पर छा गया जुल्मत का अंधेरा, विलाय अली को छुपा दिया, गदीर की आयत को छुपा दिया, कैमोफ्लाज कर दिया गया, या मौला के मायने को बदल दिया गया, मौला को दोस्त कहा। अच्छा जी, मौला दोस्त को कहते हैं? रियली? अरबी लुगत में शान ये है, अरबी जबान में एक मायने के कई मायने निकलते हैं। मौला को आखा कहा जाता है,
मौला वो होता है जो नफ्सों पर हक तसर्रुफ रखता हो, जो कि रसूल ने इकरार लिवाया था पहले, क्या मैं तुम्हारे नफूस पर उला हूं, क्या मैं तुम्हारा मौला हूं। लोगों ने कहा जी हाँ। जब लोगों से तस्दीक करवा लिया रसूल ने कि यही मीनिंग है मौला का, फिर कहा अब मैं जिस जिसका मौला, अली यूसुफ का मौला। इतनी क्लैरिटी के साथ अल्लाह के रसूल ने अल्फाज को तरतीब दिया कि कोई अल्फाज के साथ मैनिपुलेशन ना हो सके, उसके बावजूद जब कुछ नहीं बिगाड़ सके, हमने नाउजुबिल्ला मौला के मतलब को बदल दिया। यहां वो मुराद है, और झूठ समझा बेहतरीन बात, यानी विलायत को छुपा देना, कंसील करना, इनकार करना उसका। खौले सादिक है रसूल की जुबा से निकली हुई बात, हमारा ये अकीदा नहीं है सिर्फ, कुरान की मुस्तनद आयत है कि रसूल तो कुछ कहता ही नहीं सिवाय वही के, कुछ नहीं कहता रसूल सिवाय वही के, यानी ये सिर्फ अकीदा नहीं है, ये ईमान है हमारा, ईमान है हमारा, और रिटन स्टेटमेंट है अल्लाह की तरफ से आयत दी है। उसके बाद झूठ, अल्लाह अकबर, बहुत गवार गुजरता है जो उसके हबीब की बात की, हबीब के बात बात का एहतराम नहीं करते। बात तो क्या, रसूल की आवाज के सामने आवाज बुलंद करके बोलने वाले अभी रब को नहीं पसंद। पूछा ये कि रसूल की बात को झुटला दे, माजल्ला माजल्ला, शाने रिसालत में इतनी गुस्ताखी करने वाला, रब ने कहा मैं उसको पहुंचा दूंगा, तो हम उसे पहुंचा देंगे सख्तियों में, युसरा, सख्तियों में पहुंचा देंगे। विलायत का मुनकिर है, और विलायत का मुनकिर हमने कुरान ही की आयत आपके आगे नाज़िल की थी कि अल्लाह वली है, रसूल वली है, और वो वली है जो हालत रुकू में ज़कात देता है। आ गई बात, ये वली का इनकार किया, यानी तौहीद रिसालत इमामत जब उसूल दीन में से तीन चीजों का इनकार कर दिया, क्या बचा आपके जिंदगी में, क्या बचता है। हमारी जिंदगी खड़ी इसी मीनारों पर है, इन्हीं सुतूनों पर है, यही हमें बुलंद करते हैं और यही हमें स्टेबिलिटी देते हैं, खड़े रहने की दवाम देते हैं, इस्तकामत देते हैं, स्ट्रेंथ देते हैं। अब आइए, ये दो अल्फाज हैं जो एक पैर बना रही है, वह अम्मा मैं बुखला वस्तगना, कि वो इंसान बखील भी है और बेपरवाह भी। इस पर दो जुमले अर्ज करूंगी। बुखल तो आप समझ गए, बेपरवाह भी आप समझ गए, लेकिन आज की दुनिया में बेपरवाही का एक अलग एंगल भी है। एक तो बेपरवाह वो है जो इस दुनिया में मगन है और आखिरत के बारे में बेपरवाह है, क्योंकि वो मानता ही नहीं आखिरत को, वो समझता है जो भी है दुनिया है, ठीक है, यानी कॉन्सिक्वेंसेस है, बैड और गुड, गुड और बैड, जो भी फेस करना है कॉन्सिक्वेंसेस हमें दुनिया में ही होंगे, बिकॉज हियर आफ्टर का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं। एक बेपरवाही है जो हमारे दरमियान राइज हो रही है, और वो है नॉन केयरिंग एटीट्यूड, नॉट बॉदर्ड एटीट्यूड। चाहे आप हमारे यूथ को ले लीजिए, घर में क्या हो रहा है, नॉट बॉदर्ड। कोई बुजुर्ग है घर में, वो पुकार रहा है, नॉट बॉदर्ड। थोड़ा अपने एफर्ट, थोड़ा अपना टाइम अपनी जिम्मेदारियों के लिए दो, नॉट बॉदर्ड। जैसे मैंने आपके आगे एक बात अर्ज की ना, बुराई ग्रेड्स होते हैं, अच्छा भी ग्रेड्स होते हैं। ये एक फुल्का अंदाज है, मैं यहां पर अकीदे और अरकान की बात नहीं कर रही, ये जो मैं मिसाल पेश कर रही हूं आप, ये बेपरवाह तो हर लेवल का है। एक तो बुरा तरीन बेपरवाह वो था
जिसने आखिरत का इनकार किया, रसूल की बात का इनकार किया, वो बात हम कर चुके। अब हम यहां वो बात कर रहे हैं कि आपके मेरे दरमियान हम बेपरवाह होते जा रहे हैं, जैसे कि एक लफ्ज आया था ना, डिसेंसिटाइज्ड होना। हमें हर चीज अब मूव नहीं करती, हमें हर गम पे हमारा दिल नहीं भर आता, हमें कोई भी इंसिडेंट अपनी आखिरत से अब डराता नहीं है, कैजुअल हो गए हैं। ये भी लम्हा आने न दे हम अपनी जिंदगी में, इसमें हमारी खैर है, इसमें हमारी बेहतरी है। क्योंकि ये क्यों आता है दौर, ये क्यों आता है, वक्त जबा बिल हुसना, और झूठ समझते हैं बेहतरीन बात को ना, तो बेहतरीन बात को जो झूठ बोल समझते हैं। तो यहाँ झूठ पर भी मैं एक आम आम सी मिसाल दे दूं जो हमारी जिंदगी में हम इंटरनलाइज कर रहे हैं। एक झूठ है फिजिकल झूठ जो हम लोगों से बोलते हैं, एक झूठ है जो तोहमत लगा देती है। अब यहां पर थोड़ा सीरियस क्राइम हो गया, अब ये जो है, अब ये सिन और क्राइम का फर्क होते जा रहा है सब, छोटे लेवल से अब आप बड़े लेवल पर जा रहे हैं। पहले तो झूठ बोलना गलत बात है, अब दूसरे झूठ भी बोल रहे हैं और तोहमत भी लगा रहे हैं, इंसिस्ट कर रहे हैं, किसी और को इल्जाम धर रहे हैं। यानी यहां पर अब ना सिर्फ खुद की साथ इन्वॉल्व है बल्कि दूसरे का भी किरदार एट स्टेक है। तो ये चीजें जो है जिंदगी में जो हम बहुत गुनाह ने सगीरा समझ कर रहे हैं, ये सगीरा नहीं, ये सब कबीरा गुनाह है, जिसे हम बहुत मामूली हो समझ रहे हैं क्योंकि हम इतना इन पर तवज्जो नहीं दे रहे, हम बेपरवाह नॉट बॉदर्ड हो गए हैं। ठीक है, फसनुयस्सिरहु लिलउसरा, हम इन्हें मुसीबतों में और सख्ती में ढकेल देंगे। तो क्या रब ने ढकेला है या हम खुद गए हैं? इसका जवाब तो हर इंसान खुद देगा कि उसकी बेपरवाही की मिसाल बिल्कुल वही है जैसे सुनी अनसुनी कर देते हैं ना। ये तो लफ्ज सुना है ना आपने, सुना अनसुना कर देना, ये वही फर्क है, ये वही पैर बन रहा है यहां पर कि लिसनिंग वर्सेस हियरिंग। हम सुनते तो सब कुछ है, गौर नहीं करते। गौर किस वक्त किया? जब मुसीबतें सामने आ गई। अब मुसीबतें सामने आई, हमने कहा तूने मुझे मुसीबत में इन्वॉल्व कर दिया, नहीं उसने नहीं किया, ये हमारी खुद की हुई करनी है जो सामने आ रही है, बल्कि कर्मा है जो सामने आ रहा है। ना काम आ सकेगा उसका माल, ना जब वो गढ़े में चला जाएगा। अल्लाह अकबर, ये बहुत तकलीफ दे आयत है, तरद्दा। ना काम आ सका उसका माल जब वो गढ़े में चला गया। अल्लाह अकबर, गढ़ा क्या है? गढ़ा क्या है? कुरान की ये 11वीं आयत, वमा युग्नी अनहु मालहु इजा तरद्दा, जब वो हलाक होगा तो उसका माल उसके कुछ काम ना आ सकेगा। थोड़ा सा इस पर गौर करते हैं, जिस माल को हम अपना सर्वाइवल समझ रहे हैं, हमारा सस्टेनेंस, हमारी एग्जिस्टेंस, हमारी लग्जरी, हमारा कंफर्ट लेवल, सब कुछ इस माल के अतराव घूम रहा है। ठीक है, ठीक है, मान लिया। कब तक? अब यहां आकर दो अहदी का सहारा लू, एक सरकार दो आलम की हदीस और एक इमाम मासूम की हदीस। इमाम की हदीस सुन लीजिए, इमाम फरमाते हैं अल्लाह की बारगाह में तुम्हें चार चीजें ले जाती हैं और चारों चीजें इसी सूरे में आपको मिलेंगी। इमाम फरमाते हैं अल्लाह की बारगाह में तुम्हें तुम्हारा माल ले जाता है, तुम्हारी सेहत ले जाती है, तुम्हारी जौज ले जाती है, तुम्हारी तौफीक ले जाती है। इन चारों चीजों का जिक्र इस सूरह मुबारका में फरमाया अल्लाह, यानी तुम्हारी तौफीक। अल्लाह ने कहा हम तौफीकों में इजाफा कर देते हैं जो अल्लाह की बारगाह में अता करता है और जो सच बात की तस्दीक करता है, हम तौफीकात में इजाफा कर देते हैं। ठीक है, फिर क्या ले जाती है? तुम्हारी
तुम्हारी सेहत ले जाती है। कोशिशें तरह तरह की तब हो सकती है जब इंसान की स्पिरिचुअल, इंसान की मेंटल, इंसान की फिजिक, उस हर लिहाज इमोशनल सब हेल्दी अगर हो तो ही जाएंगे ना। जिस्म बीमार हो तो थक जाता है, रूह बीमार हो तो बेजार आ जाती है, इमोशनल इन्वॉल्वमेंट अगर दुनिया में हो तो पेटी चीजों की तरफ इंसान फंस के रह जाता है, एलिवेट नहीं हो पाता। उसने ये कह दिया, उसने ये कह दिया, उसने मुझे सलाम नहीं किया, मैं उसे सलाम क्यों करूं? अरे सो व्हाट, कभी एलिवेट तो होकर देखिए इन इमोशनल टाइज से। इमोशनल टाइज उस वक्त अच्छी होती हैं जब इंसान को ये इमोशंस दर्दमंद यानी हमदर्द और नेक और एहसास भरा सेंसिटिव दिल बना दे कि इंसान अपने अपने कभी भी किसी दूसरे की तकलीफ को भुलाए ना और अपने भी बुरे वक्त को भुलाए ना और किसी दूसरे पे आए हुए बुरे वक्त पर अपने आप को रख के देखिए अगर हमें रब ये किया होता तो क्या होता। और नहीं किया है परवरदिगार, मैं तेरा एहसान मंद। इमोशंस इसलिए आए थे लोगों के पास, छोटी छोटी बातें किसी ने अगर मुड़कर नहीं देखा आपको तो आपने उसे फिर नेक्स्ट टाइम आपने भी उसे कोल्ड शोल्डर्स दिए। ये पेटी चीजें हैं, ये पेटी चीजें हैं। अब दुनिया बहुत तेजी से गुजर रही है, वक्त ही नहीं है इन चीजों के लिए, वक्त ही नहीं है। किस चीज के लिए वक्त नहीं है? जाकर कॉम्पेंसेट करने के लिए वक्त नहीं रहेगा कभी, रेक्टिफाई करने के लिए वक्त नहीं रहेगा या क्लेरिफाई करने के लिए वक्त नहीं रहेगा। इसलिए जड़ से ही उस गुनाह को हटा दीजिए। तो अब मैं लौट कर आऊं उस इमाम की हदीस की तरफ कि आपको आपकी सेहत, आपको आपका तौफीक और आपको आपका जौज अल्लाह की तरफ ले जाता है। अल्लाह ने कहा मैंने हर चीज सूरह मुबारका में कहा मैंने हर चीज नर और मादा, हर चीज जौज में, हर चीज पेयर्स में पैदा की। और इमाम अली फरमाते हैं जब आप एक जिंदगी के जौज की बात करते हैं यानी नर और मादा यानी मर्द और औरत के जब जौज की जब बात की मौला ने मयार इमाम ने बताया, इमाम फरमाते हैं मैंने फातिमा सलामुल्लाह दीन और दुनिया में अपने लिए मददगार पाया। जौज का मयार बताया मौला। हमारे पास बहुत मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स हैं, हम दुनियावी माल देखते हैं, एजुकेशन देखते हैं, प्रोफेशनलिज्म देखते हैं कि कितना कौन से प्रोफेशन में है, फिर अगर उस उसकी कहां पर प्लेस है, मुल्क में है, बाहर बाहर मुल्क में है तो किस शहर में है, कौन सी कंपनी में है या बिजनेस है तो उसका उसकी वर्थ क्या है, ये सब क्या है हमारी जिंदगी में, खानदान कौन सा है और उसका स्टेटस कैसा है। मैं इस बारे में कुछ ज्यादा कहना नहीं चाहूंगी क्योंकि ये सब चीजें एब्सोल्यूट नहीं है, रेलेवेंट है। तो इन्हें बस उतनी ही मिसाल इनकी है जो खाने को लजीज बनाने के लिए नमक की होती है बस, या फिर वो मिसाल दे दूं जो आयतुल्ला खुमैनी ने दी थी कि दरिया के ऊपर जब कश्ती दौड़ती है तो पानी होगा तभी तो कश्ती चलेगी ना, दरिया पर पानी पर ही कश्ती दौड़ती है। लेकिन अगर ये पानी कश्ती के अंदर डाल दिया जाए फिर क्या होगा? पानी भी रहेगा, कश्ती भी रहेगी, मगर हम नहीं रहेंगे, हम डूब जाएंगे, कश्ती डूब जाएगी, नाकस होके नहीं डूबेगी, टूट के नहीं डूबेगी, पूरी की पूरी साबित कश्ती डूब जाएगी। बस इससे ज्यादा क्लियर मिसाल और क्या हो सकती है? ये सब चीजें देखिए, हर चीजें आला खानदान देखिए, आला एजुकेशन देखिए, आला हर चीज के लिए देखिए, मगर एक बात ना भूलिए कि इन तमाम चीजों से आला
ईमान है, इन तमाम चीजों से आला अखलाक है, इन तमाम चीजों से आला आखिरत है, इन तमाम चीजों से आला वो इंसान है, उसका अतराफ नहीं। बस इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना मुझे, क्योंकि इसी एक वन लाइनर में आयतुल्ला खुमैनी, इमाम खुमैनी ने बहुत कुछ कह दिया कि सारी आसाइशें हैं, बहुत अच्छी बात है, मगर बस उतनी ही हद तक रखो इन्हें जितना जिंदगी को कंफर्टेबल, किसी को रवा करने के लिए काफी है। पानी को अंदर ना डालो वरना सिंक हो जाएगा, सब कुछ डूब जाएगा, कश्ती में बैठे सवार भी डूब जाएंगे। और वही कुछ हो रहा है, जब हमारे स्टैंडर्ड्स बदल जाएं तो हमारे कॉन्सिक्वेंसेस आज। और अल्लाह ने जौज को क्यों बनाया था आप जानते हैं, सूरह मुबारक रूम में, सूरह मुबारक रूम में अल्लाह ने कहा मैंने तुम्हारे लिए जौज को खल्क किए ताकि तुम उनसे मवद्दत और सुकून हासिल कर सको, मोहब्बत और सुकून के लिए। आज कितनी इतनी शादियों में हम दो प्रोफाउंड इंटरप्रिटेशंस पाते हैं, मोहब्बत और सुकून मयार वो नहीं है जो इलाही मयार है। और इलाही मयार मौला ने क्या कहा फिर दोहरा दूं, वो जो दीन और दुनिया में मददगार हो। और फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को मैंने दीन में और दुनिया में अपना मददगार पाया। इसलिए जब शहजादी का दुनिया से विसाल हुआ तो मौला ने कहा फातिमा मेरी कमर टूट गई। कितना नहीं, क्या बराबरी का जौज था वो, जिसके लिए अल्लाह के रसूल फरमाए कि अली ना होता तो फातिमा का कोई कुफू ना होता। अल्लाह अकबर, ऐसी हस्तियां हैं हमें अल्लाह के करीब करने के लिए, अपनी जिंदगी को जन्नत बनाने के लिए इनके घर को अपने घर में ले आई। काफी है हमारी जिंदगी को जन्नत बनाने के लिए। जन्नत जब मिलेगी वो मिलेगी, लेकिन ये दुनिया भी जन्नत से कोई कम नहीं हो जाएगी। अल्लाह अकबर। एक और चीज इमाम ने फरमाई थी, जहां जहां तक लाने के लिए मैं ये हदीस बयान कर रही हूं, और सारे मफाहिम इसी सूरे में मिलते हैं हमें। माल तुम्हारा तुम्हें ले जाता है अल्लाह के करीब, इमाम बाखर की हदीस है, माल ले जाता है अल्लाह के करीब, बिल्कुल ले जाता है माल अल्लाह के करीब, बिल्कुल ले जाता है, बिल्कुल ले जाता है। उसका सही जगह पर इस्तेमाल जब होता है तो रसूल खुदा की, अब हदीस आपके आगे सुन बयान करती हूँ, आपको याद होगा, आपकी सब सुनी हुई रिवायतें हैं ये। हजरत उम्मे सलमा को रसूल ने एक दुम्बा भेजा कि उम्मे सलमा इसे जबीहा करके बांट दीजिए। उम्मे सलमा ने तमाम तर वैसा ही किया जैसे कि सरकार का हुक्म था। फिर रसूल खुदा घर आए, कहा उम्मे सलमा तमाम तर काम बखूबी हो गया, का जी या रसूल अल्लाह सब चला गया, एक हिस्सा रह गया, क्योंकि अपनी जात के लिए भी रब ने पसंद किया है, ठीक है, हलाल है वो। रसूल को दस्ती का हिस्सा जो है हिस्सा पसंद था, का आपके लिए एक दस्त रख ली, दस्ती रख ली, गोश्त का जो हिस्सा होता है। रसूल ने कहा उम्मे सलमा आपने कहा सब चला गया एक रह गया, मैं कहता हूं सब रह गया ये चला गया, जो अल्लाह की राह में हम समझते हैं चला गया, रसूल कहते हैं वो प्रिजर्व्ड है, वो महफूज है, वो तुम्हारे लिए सीढ़ी बनेगा आखिरत में, वो तुम्हारे लिए निजात बनेगा, और जो अपने लिए कंज्यूम कर रहे हो ये इसी दुनिया में रह जाएगा, अगर हलाल है तो बिस्मिल्लाह, और अगर हराम है तो सवाल और जवाब। ठीक, ये दो अहदीस खुलने की अहदीस है कि वो दुनिया ट्रांजेक्शन किस तरह से होता है, बल्कि ट्रांजेक्शन भी है, क्योंकि दुनिया को हम देकर आखिरत को खरीदेंगे, एवज यही दीन है हमारे। अगर मेरा माल
मेरी थोड़े एफर्ट मुझे जन्नत दिला सकते हैं, तो क्या ये बेहतरीन सौदा नहीं है? और ट्रांजिशन पीरियड है ये दुनिया छोड़ के अब वहां जा रहा हूं। अब यहां रब कह रहा है न काम आ सकेगा उसका माल जब वो गड़े में जाएगा। तरद्दा यानी एक एक पिट, एक गढ़ा। अगर मैं इसे वेल भी कहूं, कुआं नहीं लिखा है यहां पर, मगर गढ़ा, गढ़ा यानी एक चीज जो के अंदर की तरफ खींचती है इंसान। प्लेन प्लेटो नहीं, गढ़ा गढ़ा पिट। अच्छा, दो तीन बातें आपके आगे अर्ज करनी है। जब हम कुरान मजीद खोलते हैं तो उसमें यूं लिखा होता है, इस आयत के जिमन में यूं लिखा है कि ये बात हो रही है खबर की। खबर वो गढ़ा है जिसमें इंसान को डाला जाए, वहां माल काम नहीं आएगा। अब यहां पर किस किन लोगों की बात हो रही है? वो लोग जो इसे जमाल माला वादा देखा था ना आपने, कुरान में पढ़ा है ना, माल को जमा करते रहते, गिनते रहते, समझते हैं ये माल उनके हमेशा काम आएगा। ये उन लोगों को कहा जा रहा है कि आपके काम नहीं आने वाला है। और ये बात कि जिसने इस माल का खर्च कबीलिल्लाह, तो यही माल सारी नेकियां और निजात कर आए। ठीक है, दोनों तरफ से पैर हो गई, इसका गुड एंड बैड दिखा दिया। यहां पर जो रब बात कर रहा है वो नेगेटिव मायने में कर रहा है, ठीक है, नहीं काम आया उसका खबर में जाने के बाद। फिर दूसरी और तफसील आगे बढ़ी और उसने कहा कि जी ये खबर जो है, एक खबर है गढ़ा, दूसरा तरद्दा जो है वो जहन्नम के गढ़े को कहते हैं। अब तो जहन्नम में गिर गया, अभी भी माल नहीं आता काम। फिर अलमीजान की रिवायत में कि तरद्दा जो है ये गफलत के गढ़े को भी कहा जा रहा है, गफलत में आ गया, नहीं काम आया, यानी इंसान जो है डिसिल्यूजन हो गया, इंसान जो है वो गुमराह हो गया, इंसान के आगे जो है पर्दे आ गए। ठीक है, अच्छा, बेपरवाही आ गई, जैसे कि इससे पहले गुफ्तगू की गई। ठीक है, अब यहां अगर मैं दो नजरिए और पेश करना चाहूंगी, कभी कभी इंसान गफलत में भी नहीं है, बुरा भी नहीं है, किसी किस्म से ईवल नहीं है, बेपरवाह भी नहीं है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन वो बेबस है। बेपरवाह एक और वर्ड है, वो हम अभी इस वक्त नहीं डिस्कस, हम कह रहे हैं बेबस, बेबस, लाचार। गढ़े को और आप किस तरह से मिसाल दे सकते हैं? गढ़ा एक ऐसी जगह है जहां से आप खुद से निकल नहीं सकते, है ना, वेल, या जिस तरह से अगर तशबीह दी जाए तो, यानी एक ऐसी सिचुएशन है जहां से आप निकल नहीं सकते। जरूरी नहीं है ये फिजिकल गढ़े की बात नहीं हो रही है, एक सिचुएशनल कैफियत भी हो सकती है, ऐसी शर्मिंदगी की भी बात हो सकती है जहां से आप खुद निकल नहीं सकते। अब आप इतने शर्मिंदा, आप किसी को फेस नहीं कर सकते, उस वक्त आप कहें कि मैं लाखों माल देके अपनी इज्जत बचा लूं, नहीं हो सकता। वो ऐसा काम ही क्यों किया जिसने तुम्हें रुस्वा किया? हर रुस्वाई को माल कॉम्पनसेट नहीं कर सकता, ढांप नहीं सकता हर उरियानी को। क्यों करते हैं हम ऐसी हरकतें? क्योंकि हम समझते हैं कि जिसके पास माल हो वो हर चीज गेट अवे विद एनीथिंग एंड एवरीथिंग। नहीं हो सकता ये, हमेशा इसीलिए कहा अपनी इस्मत का ख्याल रखो, अपनी पाक दामनी का ख्याल रखो, तख्वा इख्तियार करो, अल्लाह से डरते रहो, वही बचा सकता है। बंदा नहीं बचा सकता, ना उसका माल बचा सकता है, ना उसकी ताकत बचा सकती है। अगर कोई बचा सकता है तो वो मालिक, लेकिन मालिक को ही अगर इंसान छोड़ दे तो, एक छोटी सी मिसाल दूं आपको मैं, बिस्तर मर्ग पे एक इंसान पड़ा है, एक शर्मिंदगी की मिसाल दिया, एक बिस्तर मर्ग की मिसाल। पैसा भी है, डॉक्टर्स भी हैं, दुनिया में आप सिर्फ बता दीजिए कि कहां इलाज हो, हम वहां चले जाएं, कुछ नहीं हो सकता।
अलगारा माल लुटा दीजिए, खजा जब आ जाती है तो खदर पर राजी होना पड़ता है। आज कोई साथ नहीं दिया, कोई राजी, कोई कोई मेरी मुसीबत को टाल ना सका, ठीक है। तो उस वक्त के लिए जो इनएविटेबल कॉन्सिक्वेंसेस होंगे उनसे इंसान को बचना चाहिए। फिर एक और कैफियत है, एक और कैफियत, एक और मिसाल देती भी आगे बढ़ जाऊं, यूं तो हजारों मिसालें हैं, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, क्योंकि तजुर्बा इंसान को बहुत कुछ सिखाता है, बहुत कुछ सिखाता है कि कौन है जो मुझे साथ देगा और कौन है जो मेरा साथ छोड़ जाएगा। अल्लाह अकबर, तरबियत एक ऐसी है साथ देती है, मिल एक ऐसी चीज है जो छोड़ भी सकती है। अपने बच्चों को मिल्कियत देकर समझते हैं कि ये हर चीज कर सकते हैं, दुनिया में फातेह हैं, ये दुनिया के सक्सेसफुल हैं दुनिया में और बहुत अचीवर्स हैं, टॉपर्स हैं। लेकिन जब तरबियत नहीं देते ना, तो बस एक जुमला कहूं कि सिर्फ माल और दौलत, स्टेबिलिटी या जहेज या ऐसी चीजें सब कुछ तो दे सकती हैं, नसीब नहीं दे सकती। तो इन चीजों के लिए, इन चीजों के लिए माल से मावरा होकर दीजिए, माल से बियॉन्ड होकर सोचिए कि क्या चीजों में इन्वेस्ट करना है। किरदार साजी अगर हो इंसान के पास, तो अगर माल ना भी हो तो आ जाएगा, लेकिन किरदार में अगर इंसान के कोई तरबियत में कमी रह जाए तो यकीन जानिए ना इस दुनिया में सक्सेसफुल होंगे ना उस दुनिया में। लिहाजा बस दो जुमले और कहूं और आगे बढ़ जाऊं कि कभी कभी इस जहन्नम, इस तरद्दा यानी गड़े में कोई और आपको डालता है, यानी ट्रैप करता है, इस सिचुएशन में कोई और डालता है कि आप ट्रैप हो गए। जो अरब कह रहा है खुतुआत शैतान, शैतान के नक्शे कदम ना चलो, उसका तो जाल है ये, तुम्हें करता है, उसने तो दाना डाला और मुर्ख तो जब दाने के लिए दौड़ेगा तो जाल ऊपर से शिकारी फेंकेगा। रूमी कहता है कि मुर्ख की जो आफत आती है वो दाना देखकर आती है, मगर उसकी जो बचत है, जो खुलासी है, वो उसकी अकल है जो जाल देखती है। हमारे पास इतना विजन कहाँ है कि हम दाना देखें या जाल देखें, हम तो दाना ही देखते हैं, क्योंकि हमारा नफ्स टेम्पटेशंस की तरफ दौड़ने वाला है। थोड़ी सी अगर कोशिश कर लेते तो वो देख लेते कि क्या चीजें पेरिशेबल हैं और क्या चीज इटर्नल है। जो रसूल ने कहा था उम्मे सलमा, जो अल्लाह की राह में देते हैं वही चीज प्रिजर्व हो बाकी रह जाती है। कोई भी एफर्ट्स को इस वेस्ट ये, हाँ रिजल्ट्स हम नहीं नजर आएंगे। रूमी की मैं सहती हुई आगे बढ़ू, वो कहता है ईंट रखता है, उसको क्या घर जाते हुए दो ईंट देते हैं? नहीं ना, मजदूर जो ईंट लगा रहा है दीवार बनाने के लिए, उसको मजदूरी में ईंट देते हैं क्या? नहीं। फिर क्या देते हैं? रुपए देते हैं या कोई ऐसी चीज देते हैं, कन्वर्ट हो जाती है ना ईंट, ईंट की मजदूरी कन्वर्ट हो गई किसी ऐसी चीज में जिससे वो अपनी जिंदगी की एमिनिटीज खरीद सके, चाहे वो रुपया हो चाहे वो सोना हो, है ना। तो इसी तरह भी हमारे जो एफर्ट्स हैं वो हमेशा इस दुनिया में रंग नहीं ला सकते, तो क्या हुआ, आखिरत में कन्वर्ट हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाती है हमारी ये जो मजदूरी, ये जो मेहनत तरह तरह की। क्या कह रहा है रब, ये सब आखिरत में कन्वर्ट होके कभी याकूत के महल की शक्ल में मिलेगी, कभी जमारूद के महल की में मिलेगी, कभी मूंगे और मोती की शक्ल में, कभी दूध और शहद की बहती हुई नहरों की शक्ल में, कभी तूबा के दरख्त की शक्ल में। कन्वर्ट ही होकर वो सब कुछ खरीदते हैं हम, करेंसी को कन्वर्ट किया है हमने अपने एफर्ट से,
अपने एफर्ट देकर हमने अल्लाह की रजा को खरीदा है। बस अब ये मैं आपको अब इससे ज्यादा नहीं बोलना है कि हर चीज का नेमुल बदल नहीं होता, कुछ चीजों का होता है, कुछ चीजों का नहीं होता। अगर हम इसी आयत पर अभी गुफ्तगू कर रहे हैं कि माल काम नहीं आएगा गढ़े में, क्यों? क्योंकि हर वक्त हर चीज खरीदी नहीं जा सकती। हम इस माल से नेकियां तो खरीद सकते थे कि आज हमने अगर किसी के सर पे छत दे दी तो रब जन्नत में हमारे लिए छत दे देगा, जो रसूल ने कितना बेहतरीन सौदा किया था उसके साथ, जो हमने पिछली बार कहा था ना कि रसूल अगर पैसे ले जाकर कहते कि भाई तुम्हारा ये जो पेड़ है, ये जो दरख्त है खजूर का, ये मुझे दे दो, कितने पैसे चाहिए ले लो, नहीं कहा रसूल ने। ये रसूल ने कहा मैं इसके एवज जन्नत में तुम्हें दरख्त दूंगा, क्योंकि ये अल्टीमेट सौदा था। ये सौदा कोई दुनिया वाला नहीं कर सकता, ये सौदा करने के लिए आपको जन्नत का मालिक होना पड़ता है। अल्लाह अकबर। या आप जन्नत के सरदार हो खुद, या आप जन्नत की औरतों की सरदार हो, शहजादी कौनैन हो, या आप सरदार जवानान जन्नत हसनैन हो, ये सौदे, या फिर आप खसीमुन नार वल जिना हो, या आप साखी कौसर हो, बस आप ही हस्तियां कर सकती हैं ये सौदे। जो उसके बावजूद भी अल्लाह की रहमत से दूर हो, अल्लाह अकबर। नेमुल बदल हर चीज का नहीं होता है, यानी हर चीज के एवज हर चीज नहीं खरीदी जा सकती। माँ के एवज जन्नत तो खरीदी जा सकती थी, लेकिन जहन्नम से बचाव नहीं खरीदा गया, क्योंकि माल वहां तक पहुंचा ही नहीं, पहुंचा ही नहीं। बस यहां आकर हम आगे तो बहुत कुछ है कहने को, ये हमारी नाकसुल अक्ल कह लीजिए, कमजोर ला इल्मी कह लीजिए, या तौफीकात में कमी कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, कि आज इरादा तो था कि सूरह को मुकम्मल कर लें, लेकिन अभी हम 12वीं आयत तक ही पहुंचे हैं और 21 आयतें हैं, लेकिन कुरान ने खुद कहा है आहिस्ता आहिस्ता गौर व फिक्र और तदब्बर के साथ पढ़ूं। ये अल्लाह का वो कलाम है कि मुत्तकीन को समझाने के लिए एक जुमला एक लफ्ज काफी है, और सख्त के लिए तो रसूल खुद सामने खड़े होकर तिलावत करते रहे, सख्त दिल न पलटना था तो न पलटा। अल्लाह अकबर। अगर यही कोई आलिम की गुफ्तगु होती तो क्या क्या हमारे आगे गैब के पर्दे खुल जाते, लेकिन ये हमारी कम इल्मी है जो हम उलमा के बताए हुए मिसालें और उलमा ही के बताए हुए रेफरेंसेस और मौलाए कायनात और रसूल खुदा की दी हुई अहादीस से सब कुछ जोड़कर आपके सामने पेश कर भी रहे तो भी एक बुलंदी तक पहुंचने से खासिर हैं। परवरदिगार, तफसीर कुरान के मायने हैं पर्दा उठाने के। 70 पर्दों में अल्लाह का नूर है, और हमने एक बात जब सूरह फजर कही थी शुरू आशूरे को इस साल, वो दिन से लेकर आज तक रबीउस्सानी की पहली हो गई, एक ही बात कहते आ रहे कि हमारा कोई क्लेम नहीं है इस तफसीर कुरान पर, हम आइम्मा मासूमीन और उलमाए कराम के आइम्मा मासूमीन की अहादीस और उलमाए कराम की रिसर्च से एक एक खुलासा और एक तदब्बुर ताखुद कर रहे हैं। इससे ज्यादा हमारी रसाई नहीं है और हमारी पहुंच नहीं है और हमारी इस्तेतात नहीं है। बस इतना कहूंगी पाक परवरदिगार, 70 पर्दे हैं नूर के और तफसीर के मायने हैं नूर
तफसीर के मायने पर्दा उठाने की। परवरदिगार अगर वो 70वां पर्दा भी पहले पर्दे तक तो जाना मुमकिन ही नहीं है, तौहीद को तो कोई पहचान ही नहीं सका आज तक सिवाय तेरे रसूल के और औलाद रसूल के। मगर पाक परवरदिगार हम इतने फासले पर खड़े हुए, अगर वो 70वां पर्दा भी अगर हमारे लिए थोड़ा सा तू सरका दे उठाना तो बहुत बड़ी बात है, अगर थोड़ा सा सरका दे अब अगर जाए तो वे इमाम दीदार जाए और इमाम की हो जाए, इमाम की हिदायत हमें मिले और हम राह रास पर आए और ऐसी राह पर चले कि जिस राह पर चले हमें उनकी गली मिले, दुनिया में कुछ मिले ना मिले बस अली मिले, आलम में ढूंढते ही रहे नक्शे बुतरा, कीजिए दुआ कि खुल्द में पाए अली मिले। क्योंकि जिसे अली मिल जाए, अली वो दरवाजा है जिसका दाखिला इस दरवाजे में हो जाए तो वो शहर में आ जाए और रसूल शहर है और अली उसका दरवाजा। बस इतना ही कहना है मुझे आपसे कि दरवाजे तक आने वालों शहर के अंदर कभी जा सकोगे या नहीं, ये उन अली वालों को खिताब है जो दरवाजे से ही इतना सेर हो जाते हैं, इतना हमें मौला अता कर देते हैं कि हम दरवाजे से पलट जाते हैं। नहीं, पलटना ही तो नहीं है इस दरवाजे से, इसी दरवाजे पर बैठे रहना है और इस दरवाजे से दाखिल होना है शहर में जो रिसालत का दर्जा है, इमामत से रिसालत की तरफ और रिसालत से तौहीद की तरफ जाना है। यही हमारी जिंदगी का मकसद है और यही असल हासिल विलायत। वमना इल्लल बल मुबीन रब्बना तफ़िना हसना वना अज़ाबन्नार वक़ना अज़ाबल क़ब्र। परवरदिगार आलम इस नशीस को अपनी बारगाह में कबूल कर। पाक परवरदिगार आलम हमें मोहम्मद और आले मोहम्मद की इस दुनिया में शिफा और आखिरत में शिफात से बहरामंद फरमा। परवरदिगार हमारे नफूस को अपनी बारगाह की तरफ खींच ले उस कशिश की तरह जिसे दुनिया खींची चली जाती है सूरज की तरफ, तो यही तो हमारे लिए नूर है। सूरज क्या है? कुछ नहीं, ये तो नूर है, ये तो नूर तेरे नूर है, ये 14 मासूमीन तेरे चेहरा है, इनके जरिए से हम तेरी बारगाह में आ जाए। दुनिया में और आखिरत में हमारे रिस्क को वसी कर, हमें इस दुनिया में भी सुकून दे और आखिरत में भी सुकून दे, कब्र में भी सुकून दे, और हमारे मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में एक आला मकाम दे, उनकी खबरों को कुशादा और मुनव्वर कर दे और हवादार कर दे। हम इस नशिस्त का, इस गुफ्तगू का, इस जिक्र इलाही, इस कुरान का सवाब अपने मरहूमीन को बख्शते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लजीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़धूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन, اللهم صل على محمد وآل محمد। سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اجمعين خدا حافظ وناصر। اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن حجة ابن الحسن صلوات
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا أم المصائب زينب بنت أمير المؤمنين، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس وأنيس النفوس، السلام عليك يا أيها المدفونة بأرض طوس، السلام عليك يا مضيف الشيعة والزوار في يوم الجزاء، روحي وجسمي لك الفداء، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا قاطع البرهان، السلام عليك يا إمام زماننا هذا، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك، ورحمة الله وبركاته.